साहब और चारों तरफ इतने होल लगे पड़े हैं इनके। पूरे देश में कहीं चले जाओ, किसी गांव में चले जाओ, होर्डिंग ही होर्डिंग लगे पड़े हैं जी। कहां से आ रहा है जी इतना पैसा? टीवी खोलो, टीवी में इनके एडवर्टाइजमेंट आ रहे हैं। रेडियो खोलो, रेडियो में इनके एडवर्टाइजमेंट आ रहे हैं। अखबार खोलो, 6-6 पेज के फुल पेज एडवर्टाइजमेंट आ रहे हैं। कहां से आ रहे हैं जी इतने पैसे? जो नजारा जिंदगी का आ रहा है ना